कई लोगों ने महाभारत में कहा कि भगवान श्री कृष्ण चाहते तो युद्ध को टाल सकते थे, युद्ध को रोक सकते थे, पर क्या भगवान ने युद्ध को रोकने की कोशिश नहीं की? भगवान ने दूत कार्य किया और कहा कि आधा आधा राज्य दोनों पक्ष ले लीजिए, परंतु दुर्योधन ने उनकी नहीं सुनी और फिर भगवान सभा को छोड़ चले। भगवान ने कर्ण का हाथ पकड़ा और कर्ण को अपने रथ पर बैठाकर उसे समझाया। सुनते हैं, भगवान सभा को छोड़ छोड़ चले, करके रण गर्जन घोड़ चले, सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला तनिक भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर के ले चढ़े उसे अपने रथ पे। रथ चला परस्पर बात चली, शमदम की टेढ़ी घात चली, शीतल हो हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विश्वयंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती का मरण केवल, है वीर तुम्ही बोलो काम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वो भी कौरव को भारी है, मति गई मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को बोधो कैसे, इस रण को अवरोधो कैसे, सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार, निर्जन विचलन बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब राह बंद मेरे जाने, पर एक बात जो तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, समर की अग्नि अभी टल सकती है, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू साथ ना उसका छोड़ेगा, वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा, क्या अघटनीय घटना कराल, तू तो कुंती का प्रथम लाल। वन सूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है, शरचाप चढ़ाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर, महाकाश ने पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज मित्र मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को, चल होकर संग अभी मेरे, है जहां 5 भ्राता तेरे, बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौज मनाएंगे, पत्राण भीम पहनाएगा, धर्मादिप चवन डुलाएगा, पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सदैव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी, सोचो क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा, खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूले न समाएगी, कुरुराज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तजरण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके, सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी ये माया है, जो कुछ भी आपने बताया है, दिनमणि से सुनकर यही कथा, दिनमणि से सुनकर यही कथा, मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा, जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन ये सोचा करता हूँ, कैसी होगी वो माँ कराल, निस्तन से जो शिशु को निकाल, धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है, सेवती मांस दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए, सुनना न चाहता तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वो नहीं नारी कुल पाली है, सर्पिणी परम विकराली है, पत्थर समान उसका ही था, उससे समाज बढ़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छुपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया, माँ का पैर भी न पिया मैंने, उल्टा अभिशाप लिया मैंने, वो तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भो मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता, मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन, बनसूत अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती फिर भी तो कटी नहीं, मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था, सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा, छुपकर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी, पापास तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली, कुंती गौरव से चूर रही, मुझ पति पुत्र से दूर रही, क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है, क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धनधाम गवाने पर, क्या महानाश के छाने पर, नारियां सूर्योदय हो जाती है, बिछड़ों को गले लगाती है, ये अभिनंदन नूतन क्या है केशव,
ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब ये समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषव्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छुपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर, ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वही तजू किसको। अरे कर्ण के लिए पूछते हो तो धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ, किसने मुझको सम्मान दिया, नपता दे महिमावान किया। सारे ही मार्ग अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए, कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन देने आया था दुर्योधन। वो नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है, राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नया जन्म दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य यह सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर, पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रसात सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयस उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे दूर यदि जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। कोई न कहीं पर चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। मैं ही न सहूंगा विषम दंड, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को कोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। मैत्री की बड़ी मधुर छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वो नर, जो पा करके ऐसा तरवर वो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गई मैंने, जिस तरु की छाह गई मैंने, उस पर न वार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। अच्छा तो चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, और शर से ही चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ में वीरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शतबार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान। प्रेम यज्ञ अति कठिन, कुंड में कौन वीर बलि देगा। तन मन धन सर्वस्व होम कर, अतुलनीय यश लेगा। अरे हरि के सम्मुख भी न हार, जिसकी निष्ठा ने मानी। धन्य धन्य राधे, बंधुता के अद्भुत अभिमानी। जय रघुनाथ जी की।